क्वेश्चन 61 है, कफ सिरप मोस्टली कंटेन द अल्कलॉइड। कफ सिरप में कोडीन अल्कलॉइड प्रेजेंट होता है। कोडीन दैट इज ऑपवाइड जनरली क्या करता है, मेडुलरी कफ सेंटर को डिप्रेस करता है, डिप्रेस द मेडुलरी कफ सेंटर, जिसके कारण कफिंग का थ्रेशोल्ड रेज होता है। क्वेश्चन 62 है, क्लेविसेप्स पर्पुरिया कंटेन द अल्कलॉइड। क्लेविसेप्स पर्पुरिया में इर्गोमेट्रिन अल्कलॉइड प्रेजेंट होता है, जो कि इर्गोट से मिलता है, जो फंगस है क्लेविस पर्पुरिया। इर्गोमेट्रिन यूटेराइन स्टिमुलेंट है, यूटेराइन स्मूथ मसल स्टिमुलेंट।